अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, ये हमारी V9 चॉकलेट कलर। ये बहुत प्यारा डिज़ाइन है। इसमें ये जो है ना, ये जो है ये रात को नॉर्मली जो है ना ग्लो भी करता है। ये रेडियम जिसे कहते हैं, डॉट आपको आसानी से सूझ नज़र आ जाता है। चॉकलेट कलर में है, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है ये। इसमें भी उसी तरह V8 की तरह मल्टी लाइट प्लग और काफ़ी चीज़ें जो है ना, डिमर सेपरेट, 4 गैंग, बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है। ये आप चेक कर सकते हैं। इसमें जो लाइन है ना ग्लास की, ये वाली, ये बहुत प्यारी लगती है। इसमें भी उसी तरह जो है ना बड़ी शीट्स में आ जाता है 6 गैंग, 6+ डिमर और 8 गैंग। ये भी वही क्वालिटी है जो V8 वाली है, सेम। सिर्फ इनके फ्रंट डिफरेंस है, कलर बाकी सेम चीज़ है।